दोस्तों, इन लोकल ट्रेनों में मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। ये ड्राइवर कैब है जहाँ से मोटरमैन ट्रेन को चलाता है। इस सीट के पीछे नीचे की तरफ एक सेफ्टी बॉक्स है जिसमें कुछ ये लकड़ी के गुटके रखे गए हैं। इसमें 2 जोड़ी छोटे और 2 जोड़ी बड़े लकड़ी के गुटके हैं। जब ट्रेन को कहीं खड़ा करना पड़े तो ग्रेडियंट में ट्रेन रोल नहीं हो, इसके लिए इन गुटकों को व्हील के आगे और पीछे दोनों तरफ साइड में लगा दिए जाते हैं।